मेरा बजीज पैरट दोस्तों ऊपर जाकर के बैठ गया है। इसको बुलाने के लिए मैं थोड़ा सा सीड लेकर के आया हूँ। आओ, ये देखिए आ गया, आजा, ये देखिए आ गया। अब मैं फटाक से इसको अंदर डालूंगा, नहीं तो क्या है ना, फिर ये उड़ के भागना स्टार्ट कर देगा। तो मैं इसको ले चलता हूँ केज के अंदर। और आज का ट्रेनिंग काफ़ी देर हो चुका है। और ये ब्रीडिंग पेयर मैंने आपको पहले भी दिखाया और बताया था, ये ब्रीडिंग पेयर है मेरा। तो बहुत ही देर बाहर रहा, उसके बाद मैंने अंदर कर दिया है। यहाँ से मैं केज को क्लोज कर रहा हूँ, ये आप देखिए।